हे गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और राइट गाइस, तो आज हम लोग जाने वाले हैं देवकुंड वाटरफॉल। बहुत दिनों से प्लान बन रहा था। एक्चुअली आज हम लोग जाना था संजय नेशनल गांधी पार्क, बट वो आज सब लोग बिजी थे तो इसलिए वो कैंसिल हो गया। एंड अभी हम लोग जाने वाले हैं देवकुंड वाटरफॉल। सो आई गेस हम लोग अभी 6 लोग हैं। तो गाइस आज के ब्लॉग में गाली का शब्द बहुत उपयोग होने वाला है, तो प्लीज़ गाइस थोड़ा एडजस्ट करना। तो अभी मैं जाता हूँ, अपने दोस्तों को मिलता हूँ और यहाँ से निकलते हैं और पूरा ब्लॉग को एंजॉय करते हैं। तो लेट्स गो भाई। Dusza nema ton, crne zore, sveće gore. Moje more, moje more, moje more, moje more, moje more. सब्सक्राइब करते बोल, सब्सक्राइब करो। बॉडी देखिएगा, बॉडी दिखाओ लोगों। थोड़ा देख रहा हूँ मैं, तेरे बारे में सच्चाई बता रहे सब लोग यार। डंबल का थोड़ा तो होता ना, डंबल इसको पूछ के कैसे मारते हैं। वो रॉड वाला बता ना, रॉड वाला नहीं उठाता था, ये टाइट है रे। पहन के आया है बंदा, जींस पहना है। कहाँ गया पैसा? शूज तो देख। अरे यार मेरे फैंस हो आईफोन। ब्रांड एप्पल। ड्रीम करने का था लेकिन जीरो हो जाना था ऐसा। हाँ छोड़ मुश्किल मना कर दे, वो नहीं खाएगा। 4 करो 4। मैं भी नहीं खा रहा। क्या तू नहीं खा रहा? तू भी नहीं खा रहा। नहीं खाएगा? नहीं करोगा? अरे घर पे खाना है क्या? ज़्यादा हो जाएगा। ये वही है। बड़ा पाव में ज़्यादा क्या होगा? वेल गाइस, अभी हम लोग आते रास्ते से मतलब ऑलमोस्ट पहुंच ही गए। अभी यहाँ से थोड़ी दूर और जाने गए। फिलहाल आप लोग ये लोकेशन देखो गाइस। एंड गाइस यहाँ का पानी देखो, बहुत ही ज़्यादा साफ है। देखो तुझे कैसा लगा? यहाँ पे 2 लोग हैं जो हम लोग रास्ता, 3 लोग आए थे ना? 3 लोग आए ना? नहीं अपन 4 है। अरे नहीं, जो 3 लोग आए ना रास्ता बताने के लिए हम लोगों को। और आ रहे हैं। हाँ, तो जो 3 लोग हैं उन लोग को यहाँ का सब कुछ पता है, तो वो लोग हम लोग रास्ता बताएंगे। उनमें से एक लड़का यहाँ पे है, तो देखते हैं कैसा है, आगे पहुँचते हैं। एंड जितना हो सके उतना मज़े करते गए। आप लोग ब्लॉग में बने रहो। वेल गाइस, अभी हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं। हम लोगों ने कुछ और ही इमेजिन किया था कि बहुत अच्छी जगह जाएंगे, बट अभी हम लोग यहाँ पे एक्चुअली पहुँच चुके हैं। एंड यहाँ पे आप लोग जैसे क्राउड देख सकते हो। गाइस आप लोग यहाँ पे क्राउड देखो। यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है एंजॉय करने के लिए, बट यहाँ पे नशा वशा कर रहे हैं, आई मीन बहुत ड्रिंक कर रहे हैं, जैसे कि आप लोग वहाँ देख सकते हो। एक पीछे ही खड़ा है। खाई नहीं अभी जो हमारे साथ 2 लोग आए थे, कुणाल और सुनील, उन्होंने भी रास्ता भूल गए। अभी लोग जाएंगे। दोनों पनवती है, वो लोग को कभी इसलिए लेके नहीं आते किधर हम लोग। दोनों पनवती है। ये बात तो हम लोग उन लोगों को तुझे कहना चाहिए था। गाइस से क्राउड देखो, लेकिन जगह तो प्यारा है। यहाँ का पानी देखो बहुत साफ है। सारी रात आहे भरता, पल पल यादों में मरता, माने ना मेरी मन मेरा, थोड़े थोड़े होश मदहोशी सी है, नींद बेहोशी सी है, जाने कुछ भी ना मन मेरा, कभी मेरा था पर ये लोग भी आ रहे आगे से। हम लोग यहाँ से रिटर्न जा रहे हैं क्योंकि बहुत ही बेकार जगह है, बहुत ही बेकार जगह है। आज से पहले ना कभी इतना बेकार जगह नहीं देखा। इससे चिंचोटी निकल लेते हैं। अरे वो पानी बहुत साफ है लेकिन बहुत गहरा है। 60 फीट अंदर। अरे बहुत ही बेकार जगह, चिंचोटी निकलते हैं। चल चलते रस्सी है बांधा झाड़ पे, वो खदान जा तेरा गाड़ी हम लोग लेके जाएंगे। तो क्या जिसको तैरना था जम मारेंगे, फिर मुझे सिर्फ अकेला मैं ठहरूंगा। घटिया इंसान है ये।
चिंचोटे निकलते, चिंचोटे निकलते। So bloody assholes. इधर का देखा था तुम लोग? अबे हम लोग आगे चले देखे ना उधर क्या व्यू था, मतलब पहाड़ के ऊपर ऐसा रोड है और व्यू पूरा फॉग दिख रहा है पहाड़ से निकल जाएगा। वीडियो लिया वीडियो दिखा रहे कुणाल, वीडियो दिखा जहाँ तुम लोग गए थे। देखना अच्छा निकाला है पूरा देखा उन्होंने। नहाने लायक नहीं ना लेकिन जगह। देवकुंड किधर है? देवकुंड यही है। पहले बोलता इतना अच्छा जगह है। अबे कितना अच्छा अच्छा रील दिखा रहे। लाइफ में इससे गंदा जगह नहीं देखा, इससे तो गोखरा तालाब है अपना। मान नहीं सकता। लाइफ में मैंने दो चीज गंदा देखा है, एक ये और एक ये। अरे ये भी तो है, ये भी। ये तो गंदे भाई, इसकी बात ही अलग है। ये लोग जल रहे मेरे से, जल रहे। वो तो है। सब्सक्राइब कर दो यही बात पे। देखते हैं चिंचोटे निकलते या फिर दहीसर वाले जहाँ पे वहाँ निकलते हैं। अरे भाई इसका चीज का एक स्पॉट ले रहे, इसका चीज ले एक बार। जिम शूज यहाँ पे क्या है। बाद में लाकड़ी हुआ खेलता है। अरे तू है क्या? सॉरी मैं जरा सुनील को झुकाया है। तेरा बाप का तेरा बाप से रखोगे मर जाऊंगा। बोला मेरा शब्द निकाल रहे। आजा आजा। फक यू सुनील। बेचारे को रोज क्यों करते रहता है हमेशा तू? तेरा बेटा है ना, इतना शरीफ है देखना। ये जाते फक यू। So hey hello everyone, I'm back again with my another vlog. भाई तेरा तो बैन हो चुका, मेरा ही बैन कराएगा क्या? सब्सक्राइबर कम हो गए भाई की। फ्यूचर अभी थोड़ी लो चल रही है। फ्यूचर के अरे करियर बोलते हैं। We are on the way to see Sunil beach. Beach is here. चल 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 चल। ये ओजी 150 रुपये खरीदता, उसको ओजी बोलता है तू। आगे बहुत ठंडा है भाई। वो इतना घटिया जगह में हम लोग गए थे उधर पे। अच्छा वहाँ हम उधर ही नहीं, कोई बीमारी पकड़ लेता तो दूसरी। पिछली बार मैं कहाँ यहाँ गिरा था, तुम्हारे साथ गिरा था। मैं गिरा था ना एक बार तुम्हारे। अरे तेरा अपना ऐसे साइड साइड चल रहे थे, पिछले गिर गया था। तुम्हारे शो में गिरा था कि यहाँ गिरा था? नहीं नहीं नहीं, तुम्हारे शो में गिरा था। ब्लॉग बना रहा था देख, मैं पहले ब्लॉग बनाना स्टार्ट किया था देख उस टाइम। क्या गाइस क्या बोल रहे हो? बोलता है ब्रांडेड जूता पहना और स्लैपलर मारा। किधर है उनका? ठीक है ये देख मुंह निकल गया। इतना गरीबी आ गई है भाई। एक नंबर है।